मेरे दिमाग में ना एक सवाल था कि बहुत लोग ना ठंड से इफेक्ट होता है, उनको कफ हो जाता है, सर्दी आई तुरंत कफ हो गया, उसका कुछ आप बताना चाहोगे? हाँ, उसके लिए बहुत अच्छी चीजें हैं। जैसे जल्दी कफ होता है तो हनी नहीं आता, हनी शहद, उसके अंदर थोड़ा सा सेंधा नमक मिला के अगर रात को वो लेते हैं, बहुत बेहतरीन है। बहुत ज्यादा कफ की शिकायत है, गले की खांसी की शिकायत है या बलगम निकलती है, तो उसके लिए मलट्ठी का पाउडर बहुत काम करता है। ठीक है, लेना चाहिए। ठीक है।